तो मैं उसके बारे में बात कर रहा था कि क्या दिक्कत है, बाइक में क्यों टिक टिक की आवाज़ आ रही थी और एक्सेलरेशन की दिक्कत क्यों हो रही थी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो बाइक की पिस्टन रिंग है, अगर आपकी बाइक की, मैंने क्या कर दी थी ओवर एक्साइटेड में कि मैंने बाइक बहुत तेज़ खींच दी थी। अगर फॉर्च्यूनर वाली से रेस हो गई थी, कौन सब्जेक्ट 120 खींच दी थी, मेरे पीछे एक लड़का बैठा हुआ था। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। होप करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे, व्लॉग्स एंजॉय कर रहे होंगे। दोस्तों आज मैं बहुत दिन बाद वीडियो डाल रहा हूँ और इस वीडियो में कुछ बाइक के इश्यूज़ हाईलाइट करूँगा जो कि मुझे अभी लास्ट टाइम से कुछ मुझे मिले हैं। एंड अभी तक मैं कॉलेज जा रहा था और इसके वजह से वीडियो डाल नहीं पा रहा था, गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा हो रही थी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है? तो आज मुझे मौका मिला है वीडियो बनाने का, तो आज मैं इस वीडियो में कुछ चीज़ें हाईलाइट करूँगा जो आप लोगों को पता होना चाहिए। RX 135 से और 100 आपके पास है, तो उसमें से क्यों इंजन से टिक टिक की आवाज़ आ रही है, उस चीज़ के मैं रीज़न हाईलाइट करूँगा। क्योंकि अभी जो मेरा एक्सपीरियंस था बाइक को लेके, मेरी बाइक का एक्सपीरियंस है कि पिस्टन रिंग जो था इसका वो ख़राब हो गया था। तो उसकी वजह से बाइक में क्या हो गई थी, काफ़ी प्रॉब्लम हो गई थी, जो मुझे लग रहा था कि कार्बोरेटर से प्रॉब्लम नहीं आ रही थी। एक बार आपको दिखा देता हूँ, तो आ जाओ इधर बैठ जाओ। तो दोस्तों ये बाइक का पिस्टन है जो कि मेरा बोर हो चुका है, और इसमें जो इस वक्त लगा है 155 mm का पिस्टन लगा है, जो कि अभी जो 135 cc का बस कहने को है, ये 149 cc तक बाइक पहुंच चुकी है, क्योंकि ये 4 बार बोर हो चुकी है बाइक। तो उसका जो इंजन पावर है सब पोर्ट होकर पावरफुल हो चुकी, तो नॉर्मल पिस्टन ज़्यादा है। तो मैं उसके बारे में बात कर रहा था कि क्या दिक्कत है, बाइक में क्यों टिक टिक की आवाज़ आ रही थी और एक्सेलरेशन की दिक्कत क्यों हो रही थी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, जो बाइक की पिस्टन रिंग है, अगर आपकी बाइक की पिस्टन रिंग ख़राब हो जाती है उसको चेंज करवा दीजिए। और आपको कैसे पता चलेगा वो ख़राब हो गई है? देखिए, अगर आपकी बाइक की जब पिस्टन रिंग ख़राब हो जाएगी तो आपकी बाइक जो है, आप हल्का सा एक्सेलेरेट करेंगे तो बाइक बहुत ज़्यादा आवाज़ करेगी, बहुत ज़्यादा आवाज़ करेगी एंड ओवर एक्सेलेरेट लेगी, अपने मतलब हिसाब से करेगी। तो इसमें आपकी दो प्रॉब्लम हो सकती है, या तो आपका पिस्टन रिंग ख़राब होगा या तो आपका कार्बोरेटर ख़राब होगा। तो मैंने जब अपने मैकेनिक को कार्बोरेटर दिखाया था बाइक का, तो उनका कहना था कि कार्बोरेटर तो बाइक का ठीक है, तो पक्का कुछ पिस्टन रिंग में दिक्कत है। तो उन्होंने पिस्टन रिंग जब चेक की तो पूरी खिंच चुकी थी, ख़त्म हो चुकी थी। ऑब्वियस सी बात है, बहुत पुरानी बाइक है मेरी, एंड 4-5 साल से लोकल, अब कंपनी का तो आता नहीं है, तो गोयट्स वोयट्स का लगा था, और वो भी काफ़ी ओरिजिनल लोग कहते हैं, मास्टर कॉपी है। तो फिर उसकी वजह से वो चीज़ चिपक गई थी, बट ओरिजिनल वाली बात तो उसमें रहेगी नहीं। तो उसकी वजह से वो चीज़ चिपक गई थी आपस में, और क्या हो गया था कि वो पूरी जो ख़त्म हो गई थी पिस्टन रिंग। तो उसकी वजह से बाइक मेरी इंजन से टिक टिक की आवाज़ आ रही थी। एंड सेकंड चीज़ जो थी, ओवर एक्सेलरेशन, हल्का मैं एक्सेलरेट देता था, बहुत ज़्यादा एक्सेलरेट देता था, और एक्सेलरेशन छोड़ने के बाद भी एक्सेलरेशन का असर रहता था। इसकी प्रॉब्लम मुझे फेस करनी पड़ी थी अभी लास्ट के 1 वीक पूरा। तो मैंने अपनी बाइक थोड़ा सा, जब इसका पिस्टन रिंग मैंने ठीक करवाया, वीडियो में शेयर कर दूँगा पिस्टन रिंग चेंज करते वक्त। तो उसके बाद भी कुछ प्रॉब्लम, जैसे कि कुछ कंफ्यूजन मुझे हुई कि पिस्टन रिंग चेंज करने के बाद गाड़ी क्या पहले से चलानी चाहिए, भगा के दौड़ा के, या आराम चलानी चाहिए। तो मेरे मैकेनिक कहा था जैसे आराम से चलाते हो बाइक वैसे चलाओ, बट मैंने क्या कर दी थी ओवर एक्साइटेड में कि मैंने बाइक बहुत तेज़ खींच दी थी। अगर मैं फॉर्च्यूनर वाली से रेस हो गई थी, 120 खींच दी थी, मेरे पीछे एक लड़का बैठा हुआ था और पिस्टन रिंग लगी हुई थी। नहीं, और कौन सब्जेक्ट क्या हुआ था कि इंजन जाम हो गया था पूरा, और मैं पूरा डर गया था कि भाई अब मैं क्या करूँ। इंजन मेरा जाम हो गया और मैं 1 किलोमीटर ना इधर का कुछ ना उधर कुछ, एक्सप्रेस वे पे था, किक पड़ रही तो जाम पड़ रही थी। शिट! तो भाई मैं तो डर गया क्या होगा। तो भाई हम लोग थे आपस में, 2 लोग खड़े थे, तो उसने बोला राम का नाम लो, मारो किक, स्टार्ट हो जाएगी। पहला मारा तो जाम पड़ गई, मैंने कहा 5 मिनट रुक के नाम का नाम लेते हैं, भगवान भी गुस्सा करेंगे ऊपर से। तो हमने क्या किया, किक किया, 5 मिनट रुक के और स्टार्ट हो गई। असल में मुझे तो स्टार्टिंग में लगा कि भगवान ने बचा लिया आज, लेकिन मैंने जब कुछ देर बाद अपने मैकेनिक को कॉल किया था तो उसने बताया था कि आप जब गाड़ी बहुत तेज चला रहे थे तब आपकी पिस्टन रिंग आपस में चिपक गई थी, एंड इंजन कूल होने की वजह से वो आपस रिलीज़ हो गई थी। तो एक तरह से जल्दी रिलीज़ हो गई, भगवान का करिश्मा था, बट जो भी था हो गया था। तो अगर आपके दोस्तों बाइक में कुछ भी ऐसी कोई दिक्कत होती है ना, तो आप इस चीज़ के बारे में जरूर एक बार देख लीजिए। एंड चलिए इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। चलिए।